अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर सैफ राज इकबाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर से नो खांसी के सिरप में टॉक्सिक सब्सटेंस पाए गए हैं। इससे पहले थाईलैंड में रिपोर्ट हुई थी जिसमें जो सिरप थे वो एक पूरा बैच, सिर्फ एक सिंपल जो फार्मा कंपनी थी उसका एक बैच जो था वो उसको चेक किया गया था और उसको वहाँ से थाईलैंड से दोबारा बैक किया गया था, जो बाद में सील हुआ। उसमें भी ग्लाइकोल का जो है वो इम्प्योरिटीज़ पाई गई थी और वो 1.1 से ज़्यादा थी। और अभी जो नो सिरप रिकॉग्नाइज्ड हुए हैं दोबारा से, उनमें भी यही चीज़ पाई गई। अब जो थाईलैंड वालों ने कहा कि जो इसमें इम्प्योरिटीज़ हैं वो कपड़ा रंगने के लिए, ब्रेक फ्लूइड, जो ब्रेक के लिए वो जो फ्लूइड होता है उसके लिए, और ऐसी और चीज़ें बनाने के काम आती है जो कि हमारे लोकल कंपनीज़ में, हमारे सिरप्स में डाले जाते हैं, जो मोस्टली बच्चे भी यूज़ करते हैं, बड़े भी यूज़ करते हैं। अब जो नो सिरप हैं जो नॉमिनेट हुए हैं, जो मतलब सामने आए हैं, उनमें टेक्सकोल डीएम सिरप पंजाब एरिया में बहुत चलता है। टेक्सकोल ईएक्स सिरप पंजाब एरिया में बहुत चलता है। सिंपल इसे एसिफाइलिन का मुतबादल कहते हैं, थोड़ा सस्ता है। उसके अलावा इसमें जो बाकी सिरप आए हैं उसमें एलरफीन है, जेविरॉल है, टेक्सोल डीएम और टेक्सकोल ईएक्स बता दिया। टोरेक्स डीएम है, ब्रोनिल है और स्पेसजीन है। ये सिरप जो है इनमें कंटेमिनेशन आई है ग्लिसरॉल की। अब ग्लिसरॉल जो है वो एक चीप जो है सरफेक्टेंट है जो यूज़ किया जाता है यहाँ पे। अब जब ऐसे हालात हैं तो ये इम्प्योरिटीज़ करती क्या हैं? ये इम्प्योरिटीज़ दिल को नुकसान दे रही हैं, मल्टीपल ऑर्गन फेलियर की तरफ लेके जा रही हैं, लोगों को किडनी फेल कर रही हैं और इसी तरह की बाकी जो है वो इशू क्रिएट करती हैं। तो आप लोग बच कैसे सकते हैं? बचना ऐसे है कि भाई अगर इस मुल्क में रहना है तो मुल्क की चीज़ यूज़ नहीं करो। मैं नहीं कह रहा कि मतलब अपने मुल्क को वो कर रहा हूँ, लेकिन मजबूरी है कि क्या किया जा सकता है। आपने कोशिश करें कि मल्टी नेशनल यूज़ करें, क्योंकि अभी तक उसका चेक नहीं हुआ। ये भी नहीं कहता कि वो ठीक नहीं है, ठीक है, अभी तक उसका चेक नहीं हुआ, तो कोशिश करें उसको यूज़ करें। बाकी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।